हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू ट्रिपल एस, दिस इज शोएब। गाइस, जैसा आप यहाँ पे रीड कर पा रहे हैं, ठीक है, आज मैं क्वेरी पे वीडियो लेके आया हूँ और वो क्वेरी कौन सी है कि आप अपनी स्पीड को कैसे इंक्रीज करेंगे। और इसी के साथ हमारी एक और क्वेरी रिलेट कर रही है जो आप मुझे कॉमनली ये पूछ रहे थे कि हमारी जो स्पीड है वो स्टक हो गई है, ठीक है, या तो वो 35 पे स्टक हो गई है या वो 40 पे स्टक हो गई है, उससे आगे आपकी स्पीड बढ़ नहीं रही है, तो कैसे वो इंक्रीज होगी। ठीक है, तो जो पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा आपने वो रिलीजियसली फॉलो करने, तो आपकी स्पीड कभी स्टक भी नहीं होगी और स्पीड में आपको इंक्रीमेंट भी मिलेगा। ओके, तो गाइज हमारा फर्स्ट पॉइंट कौन सा रहेगा, ये तो मैं आपको अपने हर लेक्चर में बताता ही था, चलो यहाँ पे वापस बता देता हूँ। आपको एक करेक्ट पोस्चर मेंटेन करना पड़ेगा। आप कहीं पे भी जाएं गाइस, कहीं पे भी रीजन ढूंढने की कोशिश करें कि स्पीड में प्रॉब्लम क्यों आ रही है, आपको यही आंसर मिलेगा कि आपका पोस्चर मेंटेन नहीं है। ठीक है, जब आपका पोस्चर मेंटेन होगा कभी आपकी स्पीड स्टक नहीं होगी, हमेशा इंक्रीज करेगी। करेक्ट पोस्चर में यही नहीं होता है कि आप टेबल और चेयर लेके बैठ गए हो, आपको छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। जैसे आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी स्पाइन में बेंड तो नहीं आया है, ठीक है, आपकी जो लेग्स की पोजीशन है वो अकॉर्डिंग टू चेयर है या नहीं है। ओके, आपको अपनी रिस्ट पे भी ध्यान देना पड़ेगा, क्या वो फ्लैट है कि नहीं है, आपको बिल्कुल फ्लैट रखनी है रिस्ट। ठीक है, मैंने आपको बताया था, मैंने आपको इमेज बताया था कि आप करेक्ट पोस्चर किस तरह से मेंटेन कर सकते हो। ओके, आपको रिस्ट से सपोर्ट नहीं लेनी है टेबल की। ठीक है, इन छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना है। अब कीबोर्ड पे जो आप टाइप कर रहे हो, फिंगर्स को कर्व में लेके जा रहे हो या आप कैसे लेके जा रहे हो। अगर कर्व में लेके जा रहे हो तो इसको हम बोलेंगे आपने करेक्ट पोस्चर पूरी तरह से मेंटेन किया हुआ है। ठीक है, तो गाइज अगर आप इन चीज़ों में कामयाब हो जाते हो, करेक्ट पोस्चर मेंटेन करने में आप सक्सेसफुल हो जाते हो, तो आपकी स्पीड हमेशा इंक्रीज ही होती रहेगी। ओके, उसके बाद गाइज जो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है वो कौन सा है, आपको क्या करना है, कभी भी लैपटॉप पे प्रैक्टिस नहीं करनी है। अगर आप करते हो तो मत करो, आप एक एक्सटर्नल कीबोर्ड यूज़ करो। ठीक है, आप उस पर प्रैक्टिस करो। और मैंने आपको कीबोर्ड बताया था, आप एचपी का कीबोर्ड या डेल का कीबोर्ड यूज़ कर सकते हो। ओके गाइज, नेक्स्ट गाइज हमारा कौन सा पॉइंट है कि आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है, थर्ड पॉइंट में आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको कैपिटल लिखना पड़े, ठीक है, किसी भी, जैसे अगर ए है, अगर आपने इसको कैपिटल लिखना है, ठीक है, आप कैसे लिखेंगे, आप क्या करेंगे, आप शिफ्ट का यूज़ करेंगे, ठीक है, ना कि कैप्स लॉक का। ओके, आपने कैप्स लॉक का यूज़ नहीं करना है, आपने शिफ्ट का यूज़ करना है। मैंने आपको बताया था आप कैप्स लॉक का यूज़ कब करोगे, अगर आपको 3 लेटर से ज़्यादा कैपिटल लिखना पड़ जाए। ठीक है, फिर आप कैप्स लॉक का यूज़ करके एक बार कैप्स लॉक की प्रेस करके उसके बाद आप कैपिटल लिख सकते हो। ठीक है, तो क्योंकि बार बार शिफ्ट प्रेस करके कैपिटल लिखना वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, इसलिए आप वहाँ पे कैप्स लॉक यूज़ कर सकते हो। बट अगर आपको 1 से 2 लेटर कैपिटल लिखने तो आपको शिफ्ट का ही यूज़ करना पड़ेगा। क्लियर गाइज। अब गाइज फोर्थ पॉइंट हमारा क्या है, ठीक है, फोर्थ पॉइंट में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको जब भी कभी नंबर लिखना पड़ गया, जैसे अगर आपको 3 टाइप करना पड़ गया, ठीक है, इसके लिए आप नम पैड यूज़ नहीं करेंगे जो कि होता है कीबोर्ड की राइट साइड में। ठीक है, अगर ये कीबोर्ड है तो यहाँ पे होता है हमारा नम पैड। ठीक है, आप इसको यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे अगर आप फिंगर्स को ला के कोई नंबर लिखने की कोशिश करोगे तो इससे क्या होगा, आपके हाथ की पोजीशन पूरी डिस्टर्ब हो जाएगी, आपको हाथ पूरा उठा के यहाँ पे लाना पड़ेगा जो कि टाइपिंग रूल्स के अगेंस्ट हो जाएगा। क्लियर गाइज, मैंने आपको लेक्चर में भी बताया था अपने कि आप किस फिंगर से कौन सी की को प्रेस करोगे नंबर लिखने के लिए। ठीक है, आपने बिल्कुल वैसे ही करना है। ठीक है, जिन्होंने वो वीडियोस नहीं देखे, आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उन वीडियोस का भी, लेक्चर का भी। आप प्लेलिस्ट में भी जा सकते हैं। ठीक है, ट्रिपल एस चैनल पे जाके आप प्लेलिस्ट में जाके आपको पूरा टाइपिंग वहाँ पे कोर्स मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके सारे लेक्चर्स को देख सकते हो। अगर आप कहीं पे कोई मिस्टेक कर रहे होंगे तो आप वो मिस्टेक प्लीज़ अवॉइड करें वो लेक्चर देखने के बाद। क्लियर गाइज, आपको क्या करना है, आपको नंबर जो ऊपर दिए होंगे, जो ऊपर नंबर कीज होंगी, ठीक है, जो मैंने आपको प्रैक्टिस करवाई थी, आपने वो यूज़ करनी है। उसमें क्या होता है, हमारे हाथ की पोजीशन डिस्टर्ब नहीं होती है, हम आराम से कोई भी नंबर लिख लेते हैं। क्लियर गाइज, ये था हमारा फोर्थ पॉइंट। ठीक है, उसके बाद गाइज फिफ्थ पॉइंट में आपने क्या ध्यान रखना है, फिफ्थ पॉइंट में जो आप प्रैक्टिस करते हो ना, आप प्रैक्टिस पे बात आएगी। ठीक है, ऊपर वाले 4 पॉइंट आपने रिलीजियसली मैंने बताया आपको फॉलो करने, उसके बाद आपने सारी चीज़ें अपनी प्रैक्टिस में इंप्लीमेंट करनी है। और प्रैक्टिस किस तरह से करनी है मैं आपको बता देता हूँ।
गाइस हम क्या करते हैं, हम कंटिन्यूसली प्रैक्टिस करना शुरू हो जाते हैं। अगर हम 3 बजे बैठेंगे, अगर फर्स्ट सपोज प्रैक्टिस करना, तो हम 4 या 5 बजे तक प्रैक्टिस करते रहेंगे। ठीक है, स्टार्टिंग में हमारी एक्यूरेसी भी अच्छी आएगी और स्पीड भी अच्छी आएगी, बट जैसे जैसे हमारा टाइम ज़्यादा होने लगेगा टाइपिंग में, हमारी एक्यूरेसी और एज वेल एज स्पीड भी कम आना शुरू हो जाएगी और हमें रीज़न पता नहीं चलता कि ऐसा क्यों हो रहा है हमारे साथ। बट मैं बता रहा हूँ आपको, उसका रीज़न ये होता है कि हमारी फिंगर्स थक जाती हैं, उसके बाद हम टाइप नहीं कर सकते। इसलिए हमेशा रिकमेंड ये किया जाता है कि जब भी आप प्रैक्टिस करोगे, आप क्या करें, आप शिफ्ट में प्रैक्टिस करें। ठीक है, उससे क्या होता है, हमारे रिजल्ट इफेक्टिव होते हैं। ठीक है, अब शिफ्ट में कैसे, आप मॉर्निंग में कर लें। ठीक है, जब तक आपकी फिंगर्स आपका साथ दे रही हैं तब तक प्रैक्टिस करते रहें। जब आपकी फिंगर्स थकना स्टार्ट होगी, आप प्रैक्टिस छोड़ दें। क्लियर, ये हो जाएगी आपकी मॉर्निंग की शिफ्ट। उसके बाद आप आफ्टरनून में आ जाएं। ठीक है, आप दिन को प्रैक्टिस करें, इसमें भी आप सेम फॉलो करेंगे जब तक आपकी फिंगर्स आपका साथ दे रही हैं। जैसे ही थकना स्टार्ट होगी, आप छोड़ दें। क्लियर, ऐसे ही आप थर्ड शिफ्ट लगा लें, इवनिंग या आप अगर रात में कर सकते हैं कभी भी। ठीक है, तो इस तरह से आप प्रैक्टिस करें, दिन में 3 शिफ्ट लगा के प्रैक्टिस करें। क्लियर, आपको मैंने जो पॉइंट्स बताए आपको यही रिमेंबर रखने। बाकी इसका जब भी आप आंसर ढूंढने जाओगे कि स्पीड को इंक्रीज कैसे किया जाए, तो बहुत बात हमेशा पोस्चर पे ही आएगी। ठीक है, आप जहाँ पे मर्जी आप खुद से भी रिसर्च करके देख लें। ठीक है, और पोस्चर में भी छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना है। ये नहीं है कि आप सोचें हम टेबल और चेयर लेके बैठ के तो बस पोस्चर मेंटेन हो गया ना। आपकी रिस्ट पे भी बात आ रही है, आपकी फिंगर्स पे भी बात आ रही है। ठीक है, तो आपको इन छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना होगा, तो आपकी स्पीड हमेशा एक्सीड करेगी, कभी स्टक नहीं होगी। ओके गाइज, आज की इस वीडियो में इतना ही था। तो आपको कैसी लगी वीडियो, प्लीज़ लाइक करके बताना। ओके गाइज, थैंक यू, बाय।